السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك. وقال جل وعلا في موضع اخر ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے تمام انبیاء و رسول پر، خاص طور سے ہمارے اور آپ کے نبی رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل و اصحاب، آپ کے ازواج مطہرات، آپ قیامت تک صحیح معنوں میں آپ کی اتباع کرنے والے لوگوں پر، آمین. محترم سامعین، ہم اور آپ پچھلے درس میں یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ ہر انسان کے لیے جن چار باتوں کا سیکھنا اور جاننا ضروری ہے، ان میں سے پہلی بات علم ہے، دوسری عمل ہے، تیسری دعوت ہے، اور چوتھی بات صبر ہے. علم کے تعلق سے یہ بات آئی ہے کہ علم تین چیزوں کی معرفت کا نام ہے: اللہ رب العالمین کی معرفت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت، اور دین اسلام کی معرفت. ان تین چیزوں کی معرفت کا نام علم ہے، اور یہی وہ علم ہے جسے سیکھنا ہر شخص کے لیے ضروری ہے. دوسری چیز عمل، یعنی جو کچھ سیکھا ہے اس کے تقاضے پر عمل کیا جائے، اس کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی کوشش کی جائے. اور تیسری چیز ہے دعوت دینا. دو چیزیں آپ کے سامنے بیان ہو چکی ہیں، علم اور عمل، اور تیسری چیز دعوت انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان ہوگی. دعوت کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں دعوت کہتے ہیں کسی بھی کام کے لیے کسی کو کسی بھی نیت سے بلانے کو، کسی بھی شخص کو کسی بھی کام کے لیے اور کسی بھی نیت سے بلایا جائے، اس بلانے کو عربی میں دعوت کہتے ہیں. اسی سے ہمارے اردو زبان میں دعوت ولیمہ، دعوت عقیقہ، دعوت دین، اس قسم کے الفاظ مستعمل ہیں. شریعت کی زبان میں دعوت، شریعت کی زبان میں دعوت کسے کہتے ہیں؟ اللہ رب العالمین کے دین کی طرف، اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے،
अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए तरीके के मुताबिक बुलाना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन की तरफ बुलाना, पहली चीज। अगर कोई अल्लाह के दीन के अलावा किसी और के दीन की तरफ बुला रहा है, चाहे दीन के नाम पर क्यों ना बुलाए, चाहे दीन के नाम पर क्यों ना बुलाए, अगर दावत अल्लाह उसके रसूल के अलावा किसी और चीज की तरफ है, बुजुर्गों की तरफ, औलिया की तरफ, आइम्मा की तरफ, अपने मसलकों और फिरकों की तरफ, दीन के नाम ही पर क्यों ना बुलाया जाए। अगर अल्लाह उसके रसूल की तरफ नहीं बुलाया जा रहा है तो शरीयत की जबान में वो दावत नहीं है। दूसरी चीज, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रिजा के लिए बुलाया जाए। अगर किसी दुनियावी मकसद के लिए बुलाया जा रहा है, अल्लाह की रिजा मकसूद नहीं है, किसी और को खुश करना, दिखाना, सुनाना, राजी करना मकसद है, तो शरीयत की जबान में इस बुलाने को दावत नहीं कहा जाएगा। तीसरी चीज, अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए तरीके के मुताबिक दावत देना, बुलाना, अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया जाए, अल्लाह के रिजा के लिए बुलाया जाए, लेकिन बुलाने का तरीका वो नहीं है जो अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाया और बतलाया है, तो दावत दावत दीन नहीं है। इस्लाम की नजर में उसे दावत नहीं कहा जाएगा। गोया दावत के लिए तीन चीजों का इंतखाब जरूरी है, मंजिल, रास्ता, तरीका। मंजिल, रास्ता या मकसद। मंजिल, किस चीज की तरफ बुलाया जा रहा है ये मुतय्यन करना जरूरी है, दीन की तरफ, अल्लाह उसके रसूल की तरफ। रास्ता, किस जरिए से, किस रास्ते से, किस तरीके से, किस मनहज के मुताबिक बुलाया जा रहा है, ये दूसरी चीज। अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और असलाफ के तालीमात के मुताबिक अगर बुलाया जा रहा है, उनके बतलाए हुए तरीके के मुताबिक दावत दी जा रही है, तो दावत दीन है, वो शरीयत की जबान में दावत है। तीसरी चीज, मकसद, नीयत, किस इरादे से, किस मकसद से, किस नीयत के साथ किसी को बुलाया जा रहा है। अगर नीयत खालिस है, अल्लाह की रिजा के लिए बुलाया जा रहा है, अजर सवाब की नीयत से बुलाया जा रहा है, तो दावत दीन है, शरीयत की जबान में उसका नाम दावत है। अगर वो किसी और मकसद के लिए हो तो उसका नाम दावत दीन नहीं है। तो ये तीन बातें हैं जिन्हें हमेशा एक दाई को जहन में रखना चाहिए, और जब भी किसी शख्स को दावत देनी हो तो ये तीनों बातें जहन में ताजा कर लेनी चाहिए कि हम किसकी तरफ बुला रहे हैं, किस लिए बुला रहे हैं, और किसके तरीके के मुताबिक बुला रहे हैं। अगर इन तीनों की इस्लाह है तो वो दावत दीन है, इन तीनों में से कहीं भी अगर तब्दीली आ जाए तो दावत दीन नहीं है। तीसरी चीज, दावत की अहमियत। मजहब इस्लाम मजहब दावत है, दूसरे कई मजाहिब की तरह यह मजहब हमें इस बात की तालीम नहीं देता है कि जो शख्स एक बार किसी मुसलमान के घर में पैदा हो गया, बस वही इस्लाम कबूल करने का, इस्लाम पर अमल करने का हक रखता है, बल्कि इस्लाम हमें इस बात की तालीम देता है कि हर इंसान तक इस्लाम की दावत को पहुंचाया जाए, और हर शख्स को इस बात का हक हासिल है कि वो इस्लामी दावत को कबूल करे, मुसलमान हो और इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारे। जबकि दुनिया में कई मजाहिब ऐसे पाए जाते हैं जिनका वजूद नस्ल और खानदान की बुनियाद पर है। मिसाल के तौर पर हमारे हिंदुस्तान में ब्रह्मनियत खानदान का सिलसिला है। कोई शख्स हिंदुइज्म या सनातन धर्म को कितना ही ज्यादा फॉलो क्यों ना करे, वो ब्राह्मण नहीं बन सकता है। ब्राह्मणियत एक खानदानी सिलसिला है, जो ब्राह्मण के घर में पैदा हुआ वही ब्राह्मण होगा। यहूदियत एक खानदानी सिलसिला है, यहूदी तालीमात पर कोई शख्स जिंदगी भर क्यों ना अमल करता रहे,
अगर वो यहूदी घर में यहूदी खानदान में पैदा नहीं हुआ है तो यहूदी नहीं कहला सकता है। इसके मुकाबले में इस्लाम कोई खानदानी सिलसिला नहीं है, कोई पापाइयत का सिलसिला नहीं है। हर वो शख्स जो इस्लाम कबूल करना चाहे, इस्लाम पर अमल करे, वो उसे कबूल कर सकता है। उसे इस बात का हक हासिल है कि वो मुसलमान हो, इस्लाम की तालीमात पर अमल करे। तो इस्लाम दीने दावत है, मजहब दावत है। दावत की अहमियत का पहला पॉइंट यह है कि दावत अंबिया का मिशन है। जिस तरह अंबिया तमाम मखलूकात में सबसे अफजल लोग हैं, ऐसे अंबिया का मिशन भी तमाम किस्म के मिशन में सबसे ज्यादा अफजल और सबसे ज्यादा अहमियत और जो सवाब का मिशन है। जैसे अंबिया अफजल है, ऐसे अंबिया का मिशन भी सबसे अफजल है। अंबिया का मिशन था दावत दीन। कुरान करीम का मुताला करें, अंबिया इसीलिए भेजे गए थे, उदउ इला सबील रब्बिका, दाअलो इला कलिमतिन समाइन बैनना वबैनकुम, अतीउल्लाह अतीउनी, जगह जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अंबिया की दावत का कहीं तफसील के साथ कहीं इख्तसार के साथ तज़किरा फरमाया है, जिससे बात मालूम होती है कि अंबिया का असल मिशन दावत व तबलीग था। या रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका व इन लम तफ़अल फमा बल्लगता रिसालता, ऐ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो बात आपकी तरफ नाजिल की गई है कुरान की शक्ल में, हदीस की शक्ल में, आप उसे लोगों तक पहुंचा दीजिए। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपने रिसालत का हक अदा नहीं किया। मालूम यह हुआ कि रिसालत का असली हक ये था कि लोगों तक दीन की दावत दी जाए, दीन को पहुंचाया जाए। तो दावत दीन, तबलीग दीन, ये असलन अंबिया का मिशन है। इसलिए जिस तरह अंबिया अफजलुल खलाइक हैं, ऐसे उनका मिशन भी सबसे अफजल मिशन है। दूसरी चीज, दावत ना देना मुश्रिकीन का शेवा है। दावत ना देना, खैर की बात को अपनी जात तक समेट कर रख लेना, दूसरे को उससे फायदा ना उठाने देना, दूसरे तक ना पहुंचाना, ये मुश्रिकीन का शेवा है, मोमिनीन का शेवा नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, उदउ वदउ इला रब्बिक वला तकूनन मिनल मुश्रिकीन, और आप लोगों को अपने रब की तरफ दावत दीजिए, बुलाइए, और हरगिज मुश्रिकीन में से मत हो जाइए। यानी जिस तरह मुश्रिकीन लोगों को दावत नहीं देते हैं, ऐसे ही आप दावत का काम बंद करके इस मुआमले में मुश्रिकीन के मुशाबे ना हो जाइए। तीसरी चीज, दावत न देना अल्लाह के अजाब को दावत देने का जरिया है। जो दीन की दावत नहीं देता है, वो गोया अल्लाह के अजाब को दावत दे रहा है, अल्लाह के अजाब का सबब बन रहा है। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह आराफ में तज़किरा फरमाया है, फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरु बिही अंजैनल्लज़ीना यनहौना अनिस्सू वअख़ज़नल्लज़ीना ज़लमू बिअज़ाबिन बाइसिन बिमा कानू यफ़सुकून। फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरु बिही, जो बात उन्हें याद दिलाई गई थी, उन लोगों ने वो बात जब भुला दी, तो हमने सिर्फ उन लोगों को निजात दी जो लोगों को बुराई से रोक रहे थे, खैर की दावत दे रहे थे, और बाकी लोग जो खैर की दावत नहीं दे रहे थे, हमने उनको हलाक कर दिया। इस आयत करीमा की मजीद तफसील और तफसील इंशाल्लाह आज तरावी के बाद आएगी। चौथी बात, दावत न सिर्फ दूसरे के लिए खैरखाही का जरिया है, दूसरे को नजात की तरफ बुलाने का जरिया है, बल्कि असलन दावत देना खुद दाई की निजात का जरिया है। दावत देने वाला सबसे पहले खुद अपने दावत अमल से मुफीद होता है। ऐसा नहीं कि दावत देने से सिर्फ दूसरे का फायदा होता है, दावत देने से सबसे पहले दाई का अपना फायदा होता है। दाई के लिए उसकी दावत बाई से नजात बन जाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वल्लज़ी नफ्सी बियदी लतअमरुन्न बिलमारूफी वलतनहौन बिलमुनकरी औ लयुशकन्नल्लाहु अय्युबअसअलैकुम इक़ामा मिन्हु
منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم لوگ ضرور خیر کی دعوت دیتے رہو، برائیوں سے روکتے رہو، ورنہ قریب ہے کہ اللہ رب العالمین تم پر عذاب نازل کر دے. تو دعوت دین عذاب کو روکنے کا، خیر کو اپنی طرف بلانے کا ذریعہ ہے. اس لیے داعی کا دعوت دین سے سب سے پہلے فائدہ ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، پھر ایسا ہو سکتا ہے کہ تم اللہ رب العالمین سے دعائیں کرو اور اللہ رب العالمین تمہاری دعائیں قبول نہ کرے. معلوم یہ ہوا کہ دین کی دعوت نہ دینا دعاؤں کے قبول نہ ہونے کا ایک اہم ذریعہ ہے. دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بننے کا ایک اہم ذریعہ دین کی دعوت نہ دینا بھی ہے. ہم میں سے اکثریت یہ پوچھتی ہے، پریشانی محسوس کرتی ہے کہ دعائیں کرتے ہیں قبول نہیں ہوتی ہے. دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بننے والے چیزوں میں سے ایک اہم چیز کیا ہے؟ دعوت دین سے باز آ جانا، دین کی دعوت نہ دینا. ثم تدعونہ فلا یستجاب لکم، پھر اللہ رب العالمین سے تم دعائیں کرو گے لیکن چونکہ دین کی دعوت نہیں دی ہوگی اس لیے تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوگی. آج مسلمان پوری دنیا میں پریشان ہے، بلک بلک کر کے چیخ چیخ کر دعائیں کر رہا ہے، قرآن ناظرہ پڑھی جا رہی ہے، دعائیں قبول نہیں ہو رہی، حالات تبدیل نہیں ہو رہے. وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو امن کا ایک لمبا عرصہ دیا تھا جس میں ہم دین کی دعوت دے سکتے تھے، مگر ہم نے غفلت برتی ہے. اس کی ایک سزا یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہم دعائیں کر رہے ہیں، دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں. اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ حالات تبدیل ہوں، دعاؤں میں اثر پیدا ہو، تو ضروری ہے کہ ہم اللہ کے دین کو دوسرے تک پہنچانے کا بیڑا اٹھائیں. دعوت کے وسائل، دعوت دین کیسے پہنچایا جائے؟ دعوت کے دو بنیادی وسائل ہیں، دو بنیادی ذرائع ہیں، ایک قولی اور ایک عملی. دعوت دین کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آدمی زبان سے بول کر کے یا اسی طرح سے وہ لکھ کر کے بھی اگر دعوت دے رہا ہے تو یہ بھی ایک ذریعہ ہے. لکھ کر کے یا بول کر کے دعوت دے، یہ ایک ذریعہ ہے دعوت دین کا. انبیاء نے اس طریقے سے دعوت دی، قرآن کریم میں ان کی دعوتوں کا تذکرہ موجود ہے. ایک دوسرا اہم ذریعہ جس سے ہمارے یہاں عموماً غفلت ہوتی ہے وہ ہے عمل کے ذریعے دعوت. دعوت کے لیے صرف زبان سے بولنا یا لکھ کر کے کوئی چیز سامنے والے کو دے دینا ہی کافی نہیں ہے، بلکہ دعوت دین کا ایک بہت بڑا سورس، بہت بڑا ذریعہ عمل بھی ہے. اپنی زندگی میں اسلام کو نافذ کریں، چلنے میں، پھرنے میں، تجارت میں، ملاقات میں، رشتہ داریوں میں، اٹھنے بیٹھنے میں، دین پر عمل کرنے میں اسلام کا نمونہ بنیں. ہمارا یہ سب کچھ کرنا یا عمل کرنا، عمل کے ساتھ ساتھ دعوت دین بھی ہوگا، یہ سب سے آسان بھی ہے اور سب سے مؤثر بھی ہے. عمل کے ذریعے دعوت دینا سب سے آسان ہے، کسی کو روکنے کی، کسی کو کچھ کہنے کی، کسی کو کچھ سمجھانے کی ضرورت ہی نہیں، سب سے آسان ذریعہ ہے اور سب سے مؤثر ذریعہ ہے. سب سے زیادہ اثر انداز ذریعہ کیا ہے؟ اپنے عمل کے ذریعہ اثر چھوڑا جائے. اس لیے کہ اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ انسان پہلے دیکھتا ہے پھر سنتا ہے، پہلے دیکھتا ہے پھر سنتا ہے. اس کی قوت ہی ایسی رکھی گئی ہے، دیکھنے کی قوت زیادہ تیز ہے، سننے کی تو قوت اس سے سلو ہے. اس لیے جب بجلی چمکتی ہے تو پہلے آدمی چمک دیکھتا ہے، آواز بعد میں آتی ہے. یہ اللہ رب العالمین نے فطری سسٹم رکھا ہے. دعوت دین کے معاملے میں بھی یہی وصول ہے. جب ہم کسی چیز کی دعوت دیتے ہیں تو داعی کو پہلے آدمی دیکھتا ہے پھر اس کی بات سنتا ہے. اگر اس کی دعوت کی جھلک، اس کا اثر اس کی زندگی میں موجود ہے تو اس کی زبان سے بولی ہوئی باتوں پر اس کا اثر ہوتا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ اس کے برعکس ہے، زبان سے کچھ اور ہے، عمل میں کچھ اور ہے، زندگی میں کچھ اور ہے، قول کچھ اور ہے، فعل کچھ اور ہے، تو ایسا قول، ایسی بات، ایسی دعوت عموماً اثر انداز نہیں ہوتی ہے. حالانکہ سامع کو تعلیم اس بات کی ہے کہ وہ قول دیکھے، عمل نہ دیکھے. سامعین کو تعلیم اس بات کی ہے
कि वो ये देखें कि किस बात की तरफ बुलाया जा रहा है, ये ना देखें कि कौन बुला रहा है, उसकी अपनी कैफियत क्या है। लेकिन उसी के साथ ये भी एक हकीकत है कि सुनने वाला आदमी पहले देखता है फिर सुनता है। इसलिए दावत दीन के मामले में पहले अपनी दावत को अपनी जिंदगी में नाफिज करने की कोशिश की जाए, उसके बाद में दावत दी जाए, तो ऐसी दावत में असर ज्यादा पैदा होता है। तो दावत दीन के ये दो बड़े सोर्स थे। दावत दीन के वसूल, दावत की तारीफ करते हुए मैंने जिक्र किया था कि दावत दीन के लिए तीन चीजें जरूरी हैं। अल्लाह के दीन की तरफ दावत देना, अल्लाह की रिजा के लिए दावत देना, अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए तरीके के मुताबिक दावत देना। ये तरीका क्या है, उसके वसूल क्या है, कैसे दावत दी जाए, इस ताल्लुक से पहली बात इल्म और बसीरत की रोशनी में दावत दी जाए। जिस चीज की दावत दें उसके बारे में इल्म की रोशनी में, दलील की रोशनी में बात मालूम हो कि ये बात हक है, किताब और सुन्नत की बात है। बगैर इल्म के दावत देना दावत दीन नहीं है, ये बुनियादी बात हमेशा ज़हन में रखनी चाहिए। हम में से बहुत से नौजवान जो दावत दीन का शौक रखते हैं और मुसलमानों में कई मसालिक और कई तरीके जो दावत दीन के नाम ही से मशहूर हैं, उनके यहाँ दावत दीन का जज्बा तो जरूर है, इखलास भी पाया जाता है, दावत दीन का मनहज वसूल नहीं है, इसलिए वो दावत दीन नहीं हो सकता है। दावत दीन के लिए जरूरी है कि इल्म और बसीरत और यकीन और दलील की रोशनी में दावत दी जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात का तज़किरा करते हुए फरमाया है कुल हाज़िही सबीली अदऊ इलल्लाहि अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी। ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों से कह दीजिए ये मेरा रास्ता है, हाज़िही सबीली ये मेरा रास्ता है, मैं जिसकी दावत दे रहा हूँ, जिस पर मैं खुद चल रहा हूँ, ये मेरा रास्ता है। अदऊ इलल्लाहि, मैं अल्लाह की तरफ बुला रहा हूँ, हिजबियत की तरफ, मसलक की तरफ, फिरकाबंदी की तरफ नहीं बुला रहा हूँ। अदऊ इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दावत दे रहा हूँ, अला बसीरतिन, बसीरत के साथ, इल्म के साथ, दलील की रोशनी में, अला व मन इत्तबअनी, यही मेरा तरीका है और यही उन लोगों का तरीका है जो मेरी इत्तबा कर रहे हैं, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुत्तबे हैं, फरमाबरदार हैं, उनका भी तरीका यही है कि वो अल्लाह के दीन की तरफ बुलाते हैं और बसीरत के साथ, इल्म और यकीन के साथ बुलाते हैं। अगर बसीरत के बगैर दावत दी जाए तो दावत दावत दीन नहीं है। दावत दीन का दूसरा उसूल यह है कि हिकमत के साथ दावत दी जाए। हिकमत का मतलब यह है कि दावत देने से पहले इस बात पर खूब गौर कर लिया जाए कि सामे की जहनियत क्या है, उसका मिजाज क्या है, उसका दायरे इल्म क्या है, उसका फहम क्या है, उसके एतराजात इश्कालात क्या हो सकते हैं, उसका माहौल क्या है, और वो मौका क्या है, और कौन सा ऐसा तरीका है जिसमें जिसके जरिए हम दावत दें तो वो दावत मेरे लिए और सामे के लिए ज्यादा मुफीद बन सकती है। इन तमाम बातों पर गौर करना हिकमत दावत दीन है। दावत दीन की हिकमत है इसका नाम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया उद्उ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन। आप दावत दीजिए लोगों को अल्लाह के रास्ते की तरफ, दावत अल्लाह के रास्ते की तरफ होना चाहिए। दावत दीजिए अल्लाह के रास्ते की तरफ बिल हिकमति, हिकमत के साथ, वल मौइज़तिल हसना, और अच्छी नसीहत के साथ, वजादिलहुम, अगर जरूरत पड़ जाए बहस मुबाहसे की तो आप उनसे बहस कीजिए, बिल्लती हिया अहसन, उस तरीके के जरिया जो सबसे बेहतर हो। पहले गौर कर लीजिए कि बहस के लिए कौन सा तरीका ऐसा है जो मेरे लिए और सामे के लिए सबसे ज्यादा खैर और बेहतरी का तरीका है, उस तरीके के मुताबिक बहस की जाए। तो उदू इला सबी रब्बिका बिल हिकमा, हिकमत के साथ दावत दी जाए। मिसाल के तौर पर यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाकये को जहन में लाया जा सकता है, जिक्र किया जा सकता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में कैद हैं, दो कैदी और आते हैं
जिन्होंने ख्वाब देखा है उनको मालूम होता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ख्वाब की ताबीर जानते हैं। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास ख्वाब की ताबीर मालूम करने के लिए आते हैं। अब ये मौका है यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए कि वो ख्वाब की ताबीर बताने के साथ साथ उनके दिमाग में अल्लाह की तौहीद की दावत भी डालें। हिकमत क्या अख्तियार की, पहले मुतमईन किया, आप ठहरिए, आप जहां आए हैं वहां आपके मसले का हल है, मैं आप लोगों को आपके ख्वाब की ताबीर बतलाऊंगा, पहले मुतमईन कर दिया। यहां तक कि यह भी कहा तुम्हारे खाना आने से पहले पहले बता दूंगा, परेशान ना होना, मालूम है सही जगह पर आए हो और अभी जल्द ही बतला दूंगा, लेकिन जरा बैठिए बात करते हैं। क्यों इस मौके को गनीमत समझा, क्योंकि उन्हें मालूम था कि आदमी सामने वाले शख्स को जरूरत है और जिसको जरूरत होती है वो आपकी कुछ ऐसी बातें भी सुनता है जिन्हें वो सुनना नहीं चाहता है, क्योंकि मालूम है कि अगर नहीं सुनेंगे तो शायद हमारी जरूरत पूरी ना हो। पहले बतला दिया कि आपकी जरूरत यहां पूरी होगी, अब उसके बाद में उनके सामने दीन की दावत रखी गई। तो ये हिकमत का एक तरीका है, दीन की दावत के लिए हिकमत को अख्तियार करना एक बहुत बुनियादी चीज है। इसलिए माहौल को समझना, सामने वाले को समझना, उसकी जहनीयत को समझना दावत दीन का बहुत अहम जरिया है। जब चाहें, जहां चाहें, जैसे जो बात बोल दें, ये दावत दीन के लिए अमूमन नुकसान का सबब बन जाता है। तीसरी चीज, दाई नरम अंदाज में बात करें। सामने वाला कितना ही सख्त मिजाज क्यों ना हो, कितना ही जालिम और अड़ियल क्यों ना हो, लेकिन दाई को इस बात का हुक्म दिया गया है कि उसके लहजे में सख्ती नहीं होनी चाहिए, उसका लहजा हमेशा नरम होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा और हारून अलैहिस्सलाम का तस्करा करते हुए फरमाया, फकूला लहू इज़हबा इला फिरऔना इन्नहु तगा फकूला लहू कौलन लैना। आप दोनों हजरात फिरऔन के पास जाइए, बड़ा सरकश हो गया है, फिरऔन है, सरकश हो गया है, लेकिन बात नरमी से कीजिएगा। फकूला लहू कौलन लैना, और आप जाकर के उससे नरम अंदाज में बात कीजिएगा। हमारे मुआशरे का कोई शख्स कितना ही अड़ियल क्यों ना हो जाए, कितना ही जालिम क्यों ना हो जाए, फिरऔन तो नहीं हो सकता। फिरऔन से बात करनी है, हुक्म दिया जा रहा है, अंदाज नरम रखना, गुफ्तगू नरमी के साथ करना। मालूम यह हुआ कि मुआशरे का कोई फिरऔन भी क्यों ना हो, जुल्म और जबर का बादशाह क्यों ना हो, कितना ही सरकश और अड़ियल और जिद्दी क्यों ना हो, कितना ही बदखुल्क ना हो, दाई को हमेशा अपना लहजा नरम रखना है, नरम अंदाज में गुफ्तगू करनी है। इसीलिए आप देखें नरम गुफ्तगू का असर कैसे होता है। सही हदीस में इस बात का तस्करा मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे इकराम के साथ बैठे हुए हैं, एक देहाती आदमी आता है, उसे मस्जिद के आदाब मालूम नहीं, वो मस्जिद में बैठकर पेशाब करने लगता है, मशहूर वाकया। सहाबे इकराम गुस्से में आ जाते हैं, कोई डांटता है, कोई उसे रोकने के लिए दौड़ना चाहता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना फरमाते हैं, ठहरो, उसे पेशाब कर लेने दो। वो पेशाब करता है, वजू करता है, नमाज पढ़ता है, फारिग हो जाता है, तब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलाते हैं और उससे कहते हैं, देखो मस्जिदें अल्लाह का घर होती हैं, मस्जिदें अल्लाह के जिक्र अल्लाह की इबादत के लिए बनाई जाती हैं, यहाँ गंदगी फैलाना, नजासत करना दुरुस्त और मुनासिब नहीं है। वो सहाबी कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया तो मैं डर रहा था कि शायद आप हमें तंबीह करेंगे, डांटेंगे, डपटेंगे, सख्त लहजे में गुफ्तगू करेंगे, मगर आपका वो अंदाज कि आज तक मुझे याद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न मुझे डांटा, न डपटा, न सख्ती की, इतने नरम लबो लहजे में बात की कि आज तक हमारे दिल में उसका एहसास है। तो अगर गुफ्तगू में नरमी हो तो बाज़बा बहुत सख्त बातें भी अपना असर छोड़ जाती हैं, अगर गुफ्तगू सख्त हो तो अच्छी और भली बातें भी बुरी महसूस होती हैं। तो गुफ्तगू हमेशा नरम अंदाज में करनी चाहिए, खासतौर से दाई को चाहिए कि हमेशा अपनी बात को नरम अंदाज में पेश करें। पांचवी बात, मिजाज में नरमी होनी चाहिए। गुफ्तगू में नरमी एक दूसरी बात है, मिजाज में भी नरमी होनी चाहिए, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। एक आदमी के मिजाज में नरमी है, गुफ्तगू सख्त है तो मालूम पड़ने लगता है कि ये वक्ती तौर पर सख्त बोल रहा है, इसका मिजाज नरम है,
माशरे का आदमी, ये लोग जानते हैं एक आदमी ऐसा है जो बातें तो बहुत नरम और मीठी मीठी कर रहा है लेकिन उसका लहजा है, उसके लहजे में तीखापन है, उसके मिजाज में सख्ती है, तो वो मीठा नरम लहजा उस वक्त मुफीद नहीं हो सकता है जब तक मिजाज में भी नरमी ना जाए। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में फरमाता है, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंत लहुम, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या आप पर अल्लाह का फजल है कि आप इन लोगों के लिए नरम हो गए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का यह एहसान है कि आप इन लोगों के लिए नरम कर दिए गए, नरम हो गए हैं। वलौ कुंत फज़्दन ग़लीज़ल क़ल्बि लनफ़ज़्ज़ू मिन हौलिक, अगर ऐसा ना होता, आपकी बातों में सख्ती होती, आपके मिजाज में सख्ती होती, तो आप कितने ही ज्यादा मुखलिस क्यों ना होते, कितनी ही अच्छी दावत क्यों ना देते, इनके लिए कितने ही मेहरबान क्यों ना होते, वो सारी बातें एक तरफ, दो बुराइयां आपके अंदर सिपाई जाती, आपके जबान में तीखापन होता, आपके लहजे में तीखापन होता, आपके मिजाज में तीखापन होता, बस दो चीजें, आप नरम अंदाज में गुफ्तगू न करते, आपका मिजाज नरम ना होता, ये दो खूबियां अगर ना पाई जाती हैं आपके अंदर, लल्फ़ज़ों में हावली, तो कोई आपके पास नहीं ठहरता। ये जो परवाने आपके पास है जान चलने के लिए तैयार हैं, ये कोई आपके पास बैठने तक के लिए तैयार ना होता। मालूम ये हुआ कि कोई बफर्ज़े मुहाल कोई नबूवत तक के मुकाम तक क्यों ना पहुंच जाए, बफर्ज़े मुहाल कोई नबूवत के मुकाम तक क्यों ना पहुंच जाए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह अपने सामीन का खैर खां क्यों ना हो जाए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह खालिस किताबो सुन्नत की बात क्यों ना पहुंचाए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह खालिस अल्लाह की रजा के लिए दावत दीन क्यों ना पेश करे। अगर सिर्फ दो खूबियां नहीं पाई जा रही हैं तो कोई शख्स उसके पास बैठने के लिए तैयार नहीं हो सकता है, उसके मिजाज में सख्ती है, उसकी जुबान में सख्ती है। इसलिए दाई के लिए बहुत जरूरी है कि वो सब्र और तहम्मुल से काम ले और हमेशा अपने मिजाज में नरमी रखे, अपनी गुफ्तगू में नरमी रखे। ये दावत दीन का बहुत बुनियादी उसूल है। इसी तरह ये जरूरी है कि गुफ्तगू करते वक्त अल्फाज नरम और मोहब्बत के इस्तेमाल किए जाए, बात भी नरम हो, मिजाज भी नरम हो और जो अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं उनमें अपनाइयत का इजहार हो, मोहब्बत का इजहार हो, इखलास का, हमदर्दी का इजहार हो। इसीलिए आप देखिए, एक तरफ अंबिया की कौमें हैं जो ये कह रही हैं अगर बाज ना आए तो तुम्हें रजम कर दूंगा, अपनी इस दावत से बाज ना आए तो यहां से निकाल के बाहर कर दूंगा, उन्हें मजनू कह रही हैं, शायर कह रही हैं, पागल कह रही हैं, जो बन पड़ता है वो करते हैं। और दूसरी तरफ अंबिया जब दावत देते हैं तो कहते हैं या कौमी, ऐ मेरी कौम के लोगों, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाप को दावत दे रहे हैं, या अवती, ऐ मेरे अब्बू जान, या अम्मी, ऐ चचा जान। ये जो कुरान करीम में अंबिया के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं इससे हमें तालीम मिलती है कि किसी भी शख्स से गुफ्तगू करने के लिए जो सबसे बेहतर लबो लहजा हो सकता है, उससे अपनाइयत का इजहार करने के लिए जो सबसे बेहतर लफ्ज हो सकता है, उसके नामों में से जो सबसे खूबसूरत और सबसे तारीफी लफ्ज हो सकता है उसको इस्तेमाल करके उसको मुखातब किया जाए, उसके ओहदे के लिहाज से, उसके मर्तबे के लिहाज से, उसकी किसी खूबी के लिहाज से जो चीज सबसे मुनासिब हो सकती है उसके जरिए उसको मुखातब किया जाए, जैसे अंबिया ने या कौमी या अबती इस तरह के अल्फाज के जरिए अपनी कौम के लोगों को मुखातब किया। इसी तरह दावत के उसूल में से यह भी है कि दाई अल्लाह पर भरोसा रखे और तमाम मामलात में बेखौफी के साथ दीन की दावत दे, झिझक के साथ, डर के साथ, खौफ के साथ दीन की दावत न दे, लहजा नरम हो, गुफ्तगू नरम हो, मिजाज नरम हो, अल्फाज नरम हो, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि दिल में डर हो, ये सब मुख्तलिफ चीजें हैं। दिल में खौफ नहीं होना चाहिए, दिल में सिर्फ अल्लाह का खौफ होना चाहिए। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत मूसा हारून अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ला तखाफा इन्नी माअकुम अस्मा वारा, आप जाइए, वो फिरौन है तो बंदा रहे फिरौन, डरना नहीं, ला तखाफा डरना नहीं,
इन्नी माकुमा, मैं तुम दोनों के साथ हूं, अस्मा वारा, मैं सारी बातें सुन रहा हूं और देख रहा हूं, घबराना नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम के सामने जादूगरों ने लाठियां फेंकी, रस्सियां फेंकी, मूसा अलैहिस्सलाम डर गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है ला तखफ, मूसा डरो नहीं, ये डरने का मुकाम नहीं है। एक दाई के दिल में खौफ बैठ जाए उसकी दावत दीन के लिए बहुत सख्त नुकसानदेह। दाई के दिल में खौफ नहीं होना चाहिए, ला तखाफा, तो दाई के लिए बेखौफ होना बहुत जरूरी है। इसलिए अंबिया की दावतों में आप देखिए, खास तौर से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो खुतूत देखिए जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह हुदैबिया के बाद बड़े बड़े बादशाहों के नाम लिखते हैं, बड़े बड़े बादशाहों के नाम, जिनके मुकाबले में पूरी मदीना की बस्ती कोई माना ही नहीं रखती थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं असलिम तस्लिम, ऐ कैसर, ऐ किसरा, ऐ फला, ऐ फला, असलिम तस्लिम, इस्लाम कबूल कर लो, अमन में रहोगे, हिफाजत में रहोगे। अल्फाज देखिए, अल्फाज में जोर है, वो बतलाता है कि अंदर से एक बेखौफी का मादा पाया जा रहा है। तमाम खुतूब में आप इस बात को महसूस करेंगे, असलिम तस्लिम, इस्लाम कबूल करो, अमन में रहोगे, हिफाजत में रहोगे। ये कौन कह रहा है, जिसका आलम यह है कि अभी चंद दिनों पहले मुसालिहत हुई है, उसकी मर्जी के मुताबिक मुसालिहत नहीं हो सकी है, बहुत दम करके मुसालिहत करनी पड़ी है। मक्का वालों ने कहा कि आपको वापस जाना पड़ेगा, इस साल उमरा नहीं करने देंगे, अगले साल उमरा करने आओगे सिर्फ 3 दिन ठहरने देंगे, हमारा कोई आदमी आपकी तरफ जाएगा तो वापस करना पड़ेगा, आपका कोई आदमी हमारी तरफ आएगा हम वापस नहीं करेंगे, बहुत दम करके सुलह की है। वो कह रहे हैं असलिम तस्लिम, दावत दीन की जब बात आएगी बेखौफी होगी। दाई के लिए बेखौफ होना बहुत जरूरी है। इसी तरह सातवीं अहम चीज लालच से परहेज। जो दाई लालची होगा वो हमेशा अपने फायदे की चीज पर नजर रखेगा। जब उसको महसूस होगा कि जिसे हम दावत दे रहे हैं उसके जरिया हमारा किसी तरह का नुकसान हो सकता है या किसी तरह के फायदे पर ठोकर लग सकती है, तो या तो सही दावत नहीं देगा या बहुत गलत अंदाज में दावत देगा या हकीकत को तब्दील करके दावत देगा। इसलिए दाई के लिए लालच से परहेज करना बहुत जरूरी है। इसीलिए हम अंबिया की दावत में चीज देखते हैं कि वो बड़ी सराहत के साथ अपनी कौम के लोगों से कहा करते थे इन अजरिया इल्ला अल्लाह, मैं आपसे कोई मुआवजा नहीं मांग रहा, कोई लालच नहीं है आपको हमसे, ये जो हम दावत दीन दे रहे हैं, जो हमारी कुर्बानियां हैं, इसका अजर आप लोगों से नहीं चाहिए, इन अजरिया इल्ला अल्लाह, इसका अजर सवाब सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन से चाहिए। आज हमारी दावतों में जो असर नहीं है, मैं अपनी बात सबसे पहले अर्ज करूं, हमारी उलमा की दावतों में जो असर नहीं है, कहीं ना कहीं उसकी एक वजह यह भी है कि हमने असलाफ का तरीका छोड़ करके दावत दीन को अपना पेशा अख्तियार किया है। मैं कतई इस पर मुत्तफिक नहीं हूं, अल्लाह गवाह है, अल्लाह के घर में बैठे मैं कह रहा हूं, ये चीज हमें बहुत बार बार खटकती है। काश हम उलमा ने इस मामले में असलाफ का तरीका अख्तियार किया होता, दावत दीन को अपनी जिंदगी का पेशा न बनाया होता, हमारी बातों में कुछ और तासीर होती। इन अजरिया इल्ला अल्लाह, हम दावत देते अजर के मुस्तहिक ना होते, अजर के मुतमन्नी ना होते, बात कुछ और होती। तो दाई के लिए बेलौस होना बहुत जरूरी है दावत दीन में असर डालने के लिए। आठवीं चीज, दावत दीन के मामले में दाई के अंदर जुनून की हद तक शौक पाया जाना चाहिए, जुनून की हद तक। एक मजनू आदमी, पागल आदमी, जिस तरह से उसे फायदे का, नुकसान का, दिन का, रात का कोई मामला ही नहीं होता, किसी चीज का कोई एहसास ही नहीं होता है, भूख का, प्यास का, बीवी बच्चों का, किसी चीज की फिक्र उसे दामनगीर नहीं होती है, ऐसे ही दाई को दीन के मामले में एक जुनूनी कैफियत में मुब्तला होना चाहिए। ये जो हम कुरान करीम में पढ़ते हैं कि अंबिया की कौमों ने अंबिया को मजनून कहा है, तो क्या हम ये समझते हैं कि वो कौम के लोग इतने बावले थे कि वो बिना वजह मजनून कह देंगे, लोग झुटलाएंगे? नहीं, किसी आदमी को इल्जाम लगाए आप तब भी जरूरी है कि कुछ ना कुछ तो कोई ना कोई बात उसके अंदर पाई जाए, तब तो इल्जाम लगाएंगे आप। अगर बिल्कुल बेबुनियाद इल्जाम होगा तो जिससे आप कहेंगे वो झुटला देंगे, भाई क्या कह रहे हो आप फला शख्स को पागल कह रहे हो, पागल होने की कोई निशानी उसके अंदर पाई जाती है? तो पागल क्यों कहते थे? इसलिए कि अंबिया में अपने दावती मिशन के सिलसिले में एक जुनून की कैफियत पाई जाती थी,
वो दिन रात नहीं देखते थे, फायदा नुकसान नहीं देखते थे, अपना गैर नहीं देखते थे, जिंदगी मौत नहीं देखते थे, फायदा नुकसान नहीं देखते थे। ये काम तो मजनून का होता है, इसलिए उनका देखो ये पागलों जैसा है, इसे फायदा नुकसान की, खाने पीने की, आराम तकलीफ की कोई परवाह नहीं है। जहां पहुंचता है दीन की दावत, जहां पहुंचता है दीन की दावत। तो दावत दीन के मामले में दाई के अंदर जुनूनी के जब तक नहीं पैदा होगा, तब तक कमा हक उसके असरात नुमाया नहीं होंगे। इसी तरह से नवी चीज दावत में तसलसल हो और दाई कभी भी उकताहट का शिकार ना हो। कोई आपकी बात माने ना माने, सुने ना माने, सुने कबूल करे ना करे, हमारी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी है कि हम मुसलसल दावत देते जाएंगे, इबादत है, इबादत के तौर पर इसको अंजाम देते रहे। नूह अलैहि सलातो सलाम ने 950 साल तक सिर्फ दावत का काम अंजाम दिया है, उद्धार के शिकार नहीं हुए। जब यह तय हो गया अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से कि अब आपकी कौम का कोई शख्स मुसलमान नहीं हो सकता है, कोई शख्स ईमान नहीं ला सकता है, तब अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से कश्ती बनाने का हुक्म आता और अज़ाब आता है। वरना 950 साल तक मुसलसल दावत दी, दावत दी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए, अबू तालिब आपके चचा हैं, जिंदगी भर दावत देते रहे, मौत का वक्त करीब आता है, जिंदगी में भी दावत कबूल नहीं की, आप मायूस होकर के पीछे नहीं हटते हैं, मौत का वक्त करीब है अब भी जाकर के बैठते हैं और दावत दीन की कोशिश करते हैं, समझाते हैं। ये और बात है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को मकसूद नहीं था, अल्लाह की मर्जी नहीं थी, दीन कबूल नहीं करते हैं। यहूदी लड़का है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके वफात के मौके पर जाकर के उसको दीन की दावत देते हैं, अल्लाह की मर्जी, दीन की दावत कबूल कर लेता है। तो दावत दीन में उकताहट का शिकार दाई को कभी भी नहीं होना चाहिए, कभी भी नहीं सोचना चाहिए इतने जमाने से दावत दे रहे हैं कोई असर नहीं हो रहा है, कोई बात कबूल कर नहीं कर रहा है, ऐसा नहीं है। जो बात दिल से निकलती है वह असर रखती है। ये और बात है, उसके असरात कभी बहुत जल्द नुमाया हो जाते हैं, कभी नुमाया होने में थोड़ी देर लगती है। नुमाया होने में देरी हो सकती है, असर उसका जरूर होगा। मुसलसल आप बात कहते जाए तो अपना असर छोड़ता जाएगा, एक दिन आएगा तो उसका असर नुमाया होगा। इसलिए दावत के मामले में कभी भी उताहट का शिकार नहीं होना चाहिए, मुसलसल दावत देना चाहिए। इसी तरह दावत दीन में से भी है कि आमाल की पाबंदी होनी चाहिए। जैसा कि इससे पहले बात अभी आई, दाई को चाहिए कि वो आमाल की पाबंदी करे, अमल के बगैर जो दावत दी जाती है उस दावत में असर नहीं होता है। इसलिए दाई को चाहिए कि जिस चीज की दावत दे रहा है उस पर पहले खुद अमल करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, अतअमुरून अन्नास बिलबिर्रि व तंसून अनफुसकुम व अंतुम तत्लून अलकिताब अफला तअक्लून। अतअमुरून अन्नास बिलबिर्रि, क्या आप लोगों को नेकी का हुक्म दे रहे हैं, वतनसौन अनफुसकुम, और अपने आप को भूल गए, लोगों को दीन की तरफ बुला रहे हैं, खुद दीन पर अमल ही नहीं, अपने आप को भुला दिए। अतअमुरून अन्नास बिबिर्रि वतनसौन अनफुसकुम वअंतुम तत्लून किताब, हालांकि आप किताब की तिलावत भी करते हैं, आप जानते हैं कि अमल के बगैर दावत या इल्म मुफीद नहीं है, अफला तअक्लून, अकल नहीं रखते हैं। ये बेअकली की बात है कि हम खैर की बात दूसरे को पहुंचाएं, दूसरे को फायदा दें और उसी चीज से खुद फायदा ना उठाएं। ये बेअकली की बात है, अकलमंदी की बात यह है कि पहले खुद फायदा उठाया जाए, उसके बाद उस चीज से दूसरों को मुफीद किया जाए। इसी तरह दावत दीन का एक वसूल ये है कि अगर दीन के रास्ते में आपके साथ कोई गलत रवैया अख्तियार किया जाए, गलत सुलूक किया जाए, तो आप इंतकामी जज्बा ना रखें, बल्कि हमेशा सब्र और तहम्मुल से काम लेते हुए बुराई का जवाब अच्छाई से दें। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, वला तस्तवील हसनतु वला सय्या, अच्छा रवैया और बुरा रवैया, अच्छाई और बुराई, अच्छी गुफ्तगू बुरी गुफ्तगू, अच्छा अखलाक बुरा अखलाक, ये दोनों चीजें कभी बराबर नहीं हो सकती हैं। इदफा बिल्लती ही अहसन, जब भी जवाब देना हो सामने वाले को तो अहसन अंदाज में जवाब दीजिए, बेहतर अंदाज में जवाब दीजिए, बुराई का जवाब बुराई से ना दीजिए। फायदा क्या होगा, फैजल लजी बही ना कहो बही ना हो अदावत उनकान ना वली ना हमीम। जब आप बुराई का बदला अच्छाई से देंगे तो जिस शख्स से आपकी दुश्मनी चल रही है एक दिन ऐसा आएगा कि आपका अच्छा सलूक अच्छा अखलाक उसके दिल को मोम कर देगा और वो आपका जिगरी दोस्त बन जाएगा। इसलिए हमेशा दाई को चाहिए कि वो इंतकामी जज्बा न रखे, बुराई का जवाब अच्छाई से देने की कोशिश करे। ये दावत दीन के कुछ वसूल थे।
दावत दीन के लिए तीन चीजों की जरूरत है, जैसा कि मैंने तारीफ में बात जिक्र की थी। नंबर एक, जिस चीज की दावत दी जा रही है उसका इल्म होना चाहिए, दावत के तरीके का इल्म होना चाहिए, और जिसे दावत देनी है उसके हालात का इल्म होना चाहिए ताकि हिकमत के जरिए उसे दावत दी जा सके। तो तीन चीजें, जिस चीज की दावत दी जाए उसका इल्म, जिस तरीके से दावत देनी है उसका इल्म, जिस शख्स को दावत देनी है उसके हालात का इल्म, ये तीनों चीजें जरूरी हैं। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जब यमन की तरफ भेजा था तो पहले ही बतला दिया था कि आप जहां जा रहे हैं वो अहले किताब है, जहां आप जा रहे हैं वो अहले किताब है। आपका जो अरब का माहौल था अहले शिर्क का माहौल था, अब जब आप जा रहे हैं वो नया माहौल है। मालूम यह हुआ कि दाई को पहले ये मालूम कर लेना चाहिए कि किस माहौल में दावत दे रहा है, किस शख्स को दावत दे रहा है, किस जहनियत के आदमी को दावत दे रहा है, उसके क्या डाउट्स हैं। इन तमाम चीजों को जितनी ज्यादा आप मालूम कर लेंगे उतनी ज्यादा मुख्तसर अंदाज में उसके लिए दावत देना आपके लिए आसान और मुफीद ठहरेगा। दावत दीन से मुताल्लिक एक सवाल ये कि क्या दावत दीन सिर्फ उलमा की जिम्मेदारी है, दीन की दावत देना सिर्फ उलमा की जिम्मेदारी है। देखिए, दावत दीन के लिए दीन का इल्म होना, जिस तरीके से दावत दी जा रही है उस तरीके का इल्म होना, जिसे दावत दी जा रही है उसका इल्म होना, ये तीन चीजें काफी हैं। इन तीन चीजों के बाद किसी चौथी डिग्री की जरूरत नहीं है। जरूरी नहीं कि दावत देने वाला आलिम ही हो, जरूरी नहीं है, लेकिन यह जरूरी है कि जिस चीज की दावत दे रहा है उसका इल्म हो, जिस तरीके से दावत दे रहा है उसका इल्म है, जिसको दावत दे रहा है उसके हालात का इल्म हो। तो दाई होने के लिए आलिम होना जरूरी नहीं है, लेकिन दावत की हद तक, दावत की हद तक। उमूमन देखने में आता है कि बहुत से लोग इल्म के बगैर गैर आलिम हैं, दावत के मैदान में कदम रखते हैं, धीरे धीरे आवाम के दरमियान एक असर और रसूख पैदा होता है, उनसे लोग मसाइल मालूम करना शुरू कर देते हैं, और फिर वही लोग जो दाई की हैसियत से मैदान में आए थे, जिनकी हैसियत सिर्फ दाई की थी, जिनके लालच सिर्फ दाइयाना थी, जिनकी कैपेसिटी सिर्फ दावत की थी, वही लोग आगे चल करके आलिम के मंजिल पे मरहले में दाखिल हो जाते हैं, लोगों को फतवा देना, लोगों को मसाइल बताना शुरू कर देते हैं। ये बहुत खतरनाक रवैया है। एक शख्स दाई है तो दाई के दायरे में ही रहे, जब तक वह आलिम ना हो उलमा के मिशन को अपने हाथ में लेना सख्त नुकसान का जरिया है। इसी तरह दूसरा सवाल यह, क्या दावत के लिए अमल जरूरी है? इसका दो पॉइंट है। एक बात तो यह, क्या दावत देने के लिए जरूरी है कि जिसकी दावत दे रहा है उससे पहले अमल कर रहा हो? देखिए, दावत देने के लिए अमल होना मुफीद है, जरूरी नहीं है। एक आदमी मिसाल के तौर पर दाढ़ी नहीं रखी हुई है, अगर वो दूसरे आदमी को दावत दे रहा है दाढ़ी रखने की, तो ये कोई हर्ज की बात नहीं, दावत दे सकता है, क्योंकि दोनों अलग अलग चीजें हैं, अमल अलग चीज है, दावत अलग चीज है। अमल में कोताह है तो जरूरी नहीं कि वो दावत में भी कोताह हो, लेकिन दावत की कामयाबी के लिए अमल जरूरी है। एक आदमी के पास दाढ़ी नहीं है, दूसरे को दाढ़ी रखने की दावत दे रहा है, खतरा तो आपकी बात नहीं मानेगा, अगर से दावत दे रहा है तो दावत देने के लिए अमल जरूरी नहीं, लेकिन दावत की कामयाबी के लिए अमल जरूरी है। ये दावत से मुताल्लिक चंद बातें थी जो आपके सामने जिक्र की गई। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि हमें किताब व सुन्नत को सुनने, समझने, उस पर अमल करने और उसकी दावत देने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वास्तु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।